दोस्तों, यदि आपके बच्चे को सर्दी खांसी है तो आप दो बातों का विशेष रूप से ध्यान रखिए। सबसे पहली बात कि आप अपने बच्चे को गुनगुना पानी पिलाइए, क्योंकि आयुर्वेद के अनुसार गुनगुना पानी या जिसको हम ल्यूक वार्म वाटर बोलते हैं वो कफ का शमन करता है, कफ को कम करता है, तो बच्चे के लिए बहुत फायदेमंद रहता है। और दूसरी बात जो आपको ध्यान रखना है कि बच्चे की छाती पर और उसके पीठ पर सरसों के तेल या तिल के तेल से मालिश करिए, क्योंकि आयुर्वेद के अनुसार जो तिल तेल होता है वो वात और कफ को शांत करता है। तो जब बच्चे की बॉडी में कफ बैलेंस होगा तो बच्चे को तुरंत आराम मिलता है। तो यदि आप इन दो बातों का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे तो आप देखेंगे आपके बच्चे की सर्दी खांसी जल्दी से कम हो जाएगी। जय आयुर्वेद।